हमारी खिदमत क्या है हमारी खदमत यह है कि अगर हमारे दिल में यह बात आ भी जाए कि चलो हम किसी की शादी करवा देते हैं तो पता कैसे होती है शादी चार पाँच मुखिर हजरात मिल के ना जी एक टीम बनाते हैं एक तहरीक कि हम गरीब बच्चों की शादियाँ करवाएंगे आपको पता है कि एक इंसान की जिंदगी में ना तीन मौके आते हैं जिसमें वो बंदा सब लोगों की निगाहों का मरकज़ बनता है एक जब वो पैदा होता है कि सारे उसको देखने आते हैं चाहे वो रंगत का काला ही क्यों नहीं है खूबसूरती नहीं है कुछ भी नहीं है नया नक्श भी नहीं है वो सब की निगाहों का मरकज़ बनता है सब उसको देखने आते हैं दूसरा मौका कि जब बंदा दूल्हा बनता है सब उसको देखने आते हैं वो स्टेज पे बैठा होता है तीसरा जब उसको सफ़ेद लट्ठे के सूट में कफन दिया जाता है सब उसको देखा जाता है तो हम क्या करते हैं हजरत हमने जब ये टीम बनाई कि हम इजतमाही शादियाँ करवाएंगे अब वो जो गरीब बंदा है जिसके पास पैसे नहीं हैं अब उनके बच्चे नीचे बैठे हुए हैं हालांकि खुशी का मौका था चाहिए था कि वो ऊपर बैठते उनको चीफ और गेस्ट बनाया जाता लेकिन क्या होता है कि जिन्होंने पैसा दिया वो बड़े बन गए निगाहों का मरकज़ वो बने तो हम इस तरह जो है ना वो नेकियां तलाश करने की उसमें डो में निकलते हैं कि इजतमाई शादियाँ करवाएंगे हम तो हजरत जी ये इजतमाही शादियों में हम नेकी हासिल नहीं कर रहे हैं। अगर हमारे अंदर जज्बा है अगर हमने किसी का ख्याल किया है अगर हमने किसी की मदद करने का तो साहिब रात को उठ पैसों को शॉपर में बंद कर उसके ऊपर ख़त लिख उसके ऊपर पैगाम लिख और जिसको ज़रूरत उसके घर में फेंक गया सदका खैरात वो अच्छी कि एक हाथ से दे दूसरे को पता ना हो हज़रत यहाँ तो पूरे पाकिस्तान को क्या पूरी दुनिया को पता चल जाता है कि हज़रत साहब एक थैला दे रहे हैं और दस दस तस्वीरें निकाली जा रही हैं गरीब की गुरबत का मजीद तमाशा बनाया जा रहा है और फिर जहेज फंड ये जी हम पहले महफलों पर होता था कि उम्र के टिकट अब है जी जहेज जहेज़ के हम फंड रखते हैं वहाँ पर कि जितना बच्चियों के नाम निकलेंगे हम उनको जहेज़ के पैकेजेस देंगे तो हज़रत इस नाम को सुनकर कितनी गरीबों की बच्चियाँ अपने घर से ये तमन्ना और उम्मीद ले निकलती होंगी कि आज मुझे पैकेज मिलेगा और मैं अपने घर को रवाना होंगी और तूने तो रखे हैं दस पैकेज बच्चियाँ आई हैं हज़ार दस का तो दिल खुश हो गया एक एक पर्ची खुलती है सब बच्चियों के दिल धड़कते हैं कि मेरा नाम आएगा मेरा नाम आएगा दस को तूने खुश कर दिया बाकी जो इतना हज़ार बच्चियाँ आई थी उनके तो दिल दुखा दिया ना तुमने अब उनके दिल दुखी दिल का मदावा कौन करेगा वो बच्चियाँ जिनके बाप उनको एक वक्त का खाना दे सकते हैं वो जब बोझल कदमों के साथ अपने घरों को जाती हैं उनके दुख का मदावा कौन करेगा था? अगर तेरे पास माल और दौलत है तो इस तरह ना कर बल्कि तू ऐसा करके उनके घरों में जाके दे आ कि उनकी गुर्बत का तमाशा ना बने हज़रत यहाँ आप देखिए सोशल मीडिया भरा पड़ा है आज हजरत साहब ने इतने लाख का दहेज पैकेज दिया इतने बंदों की शादियाँ हैं और निगाहों का मरकज़ कौन है कोई जिसने पैसे दिए अरे तो गरीब की गुर्बत का तमाशा क्यों बनाते हो इस तरह तो ना ना करो अगर हैं तो दो घरों में पहुंचा के आओ घरों में रात को जाके फेंक के, के आओ अगर तहरीक बनाई है तो सारे इकट्ठे होके पैसे इकट्ठा करें जाके उस गरीब के घर में फेंक के आए उसको कहे भी नहीं कि हम देने आए हैं फिर भी वो आपके सामने शर्मिंदा हो जाएगा किसी न किसी को बता बैठेगा तो ऐसा करके पैसे इकट्ठे करके जाके उसके घर में फेंक आ ऊपर लिख दे के हज़रत ये अपनी बेटी के लिए खर्चा वगैरह का अगर कोई गरीब है जिसके पास पैसा नहीं है अगर तो उसकी खिदमत करना चाहता है तो ये ना करके दस रुपए की चीज़ दे के सौ सौ तस्वीरें बना बल्कि वो चीज़ उसके घर दे आ उसके घर फेंका कि यार तुझे जो चाहिए तू ले ले नाम भी ना पता हो हज़रत हज़रत इमाम हसन रद्ल तक जब आपको गौसल दिया जाने लगा ना तो क्या देखा कि आपकी कमर पर ना निशान है तो लोगों ने बातें करना शुरू कर दी कि ये तो इमाम थे ये क्या चक्कर है तो लोगों ने तरह तरह की बातें करना शुरू कर दी इल्ज़ाम तराशियाँ शुरू कर दी तो जो आपके साथ आपका खलीफा रहता था उसने कहा ख़बरदार मेरे इमाम के बारे में इस तरह की कोई बात ना करना मेरे इमाम साहब मुझे वादा दे गए थे कि कभी भी ये राज फाश ना करना लेकिन बात मेरे इमाम की इज़्ज़त पर आगे इसलिए मैं बता रहा हूँ ये निशान किसी और चीज़ के नहीं है बदगुमानियाँ ना पैदा करो कि जब ये सारी आवाम सोई हुई होती थी ना इमाम साहब अपनी कमर पे गंदम उठा के अपनी कमर पे जितना भी माल दौलत होता था आपके पास किसी को ज़रूरत होती थी वो अनाज अपनी कंधों पर उठा के अपनी पीठ पर उठा के उनके घर में छोड़ के आया करते थे ये उनके निशान हैं हजरत हमारे अंदर ये एहसास है हमारे अंदर ये हमदर्दी है